दोस्तों, आज हम आपको स्टार डेल्टा वायरिंग डायग्राम के बारे में बताएंगे। अभी हम स्टार डेल्टा वायरिंग डायग्राम बनाते हैं। तो देखिए आप वायरिंग डायग्राम कैसे बनाते हैं। ये हमने 3 फेस लिए यहाँ पे। तो हमारे 3 फेस आएंगे। ये हमारा L1, L2, L3, ये हमारे 3 फेस हो गए। ये हमारा यहाँ पे सीधे रिले में जाएंगे, ओवरलोड रिले में। ये हमारा ओवरलोड रिले है। ओवरलोड रिले से हमारा सीधा ये हमारा सीधा कॉन्टेक्टर पे जाएगा। ये हमारा एक कॉन्टेक्टर है। ये हमारा C1, ये हमारा कॉन्टेक्टर पे जाएगा। कॉन्टेक्टर से हम सप्लाई यहाँ से ये हमारा तीसरा कॉन्टेक्टर है। C3, C2, ये हमारा तीसरा कॉन्टेक्टर है। ये जो हमारा तीसरा कॉन्टेक्टर है ये हमारा स्टार का रहेगा। ये हमारा डेल्टा का रहेगा। ये हमारा हो गया मेन। यहाँ से हमारा सप्लाई जाएगी हमारे इस वाले पोजीशन में। यहाँ से हमारी सप्लाई जाएगी इस वाले पोजीशन में। मोटर रहेगी, मोटर बना देते हैं यहाँ पे। ये हमारा मोटर यहाँ से जाएगा हमारे मोटर के लिए। ये हमारा स्टार का कॉन्टेक्टर है। ये डेल्टा का है। स्टार में हमारा ऊपर से शॉर्ट रहेगा और यहाँ से हम ये वायर निकालेंगे यहाँ से। ये हमारा सीधा मोटर पे जाएगा। सीधा हमारे यहाँ मोटर पे जाएंगे। ये तो हो गया हमारा स्टार डेल्टा वायरिंग डायग्राम कंप्लीट। ये हमारा जो कॉन्टेक्टर है कॉन्टेक्टर 2 है। ये कॉन्टेक्टर 3 है। 3 कॉन्टेक्टर लगते हैं इसमें। दोस्तों, ये तो हो गया हमारा स्टार डेल्टा वायरिंग डायग्राम L1, L2, L3। हमारे इसमें 3 फेज आएंगे। ये हमारा रिले है। रिले पॉइंट हमारे यहाँ पे रहेगा। ये हमारी रिले है यहाँ पे। ये रिले हो गई हमारे यहाँ पे। ये हमारा पहला कॉन्टेक्टर है C1 जो मेन है। ये दूसरा कॉन्टेक्टर हमारा ये डेल्टा में रहेगा और तीसरा ये कॉन्टेक्टर है जो हमारा ये स्टार में रहेगा। C1, C2, C3। तो इसकी वायरिंग कुछ इस प्रकार से है। दोस्तों, ये जो हमारा यहाँ पे ये वायरिंग है, यहाँ से हमारा ये हमारे यहाँ तीसरे पे रहेगा यहाँ पे। और ये यहाँ से हटा देंगे। यहाँ से ये यहीं पे रहेगा ताकि हमारी वायरिंग एकदम सही रहे। ये इसका यहाँ से यहाँ लूपिंग, यहाँ से यहाँ हमारी ये
लुकिंग रहेगी। तो यहाँ से हमारा यहाँ डेल्टे में जाएगा स्टार से। जब हम स्टार्टर को ऑन करेंगे हमारे दो कॉन्टेक्टर ऑन होंगे, एक होगा मेन और एक होगा पहले स्टार में। पहले स्टार में चलेगी मोटर हमारी, फिर जाके हमारा सीधा डेल्टा का कॉन्टेक्टर ऑन हो जाएगा। और इसका जो स्टार डेल्टा वायरिंग डायग्राम का जो हमने कंट्रोलिंग भी कर रखी है, ये इस प्रकार है। यहाँ पे ये हमारी कंट्रोलिंग हो गई। ये देख लीजिए दोस्तों, स्टार डेल्टा स्टार्टर वायरिंग डायग्राम की कंट्रोलिंग इस प्रकार है, ये आप देख सकते हैं। ये जो हमारे मोटर के रहते हैं टर्मिनल, इसमें रहता है हमारा U1 V1 W1। तो यहाँ से रहेगा हमारा W2 V2 U2। वो कुछ हमारा इस प्रकार से रहेगा। फिर हमारी मोटर इसके कनेक्शन इसी तरह रहते हैं। ये इसके साथ बोलता है W1 W2 के साथ बोलेगा, V1 U2 के साथ बोलेगा, U1 V2 के साथ बोलेगा। ये हमारा इस प्रकार से मोटर कनेक्शन है। सो दोस्तों, आपने स्टार डेल्टा वायरिंग डायग्राम के बारे में देख ही लिया है। दोस्तों एक चीज़ और है, जो हमारे स्टार कनेक्शन कैसे होते हैं वो यहाँ पे भी हमने पहले से बना के रखा है। ये हमारा जो होगा मोटर के अंदर ये स्टार कनेक्शन हो गए हैं। स्टार कनेक्शन ऐसे होते हैं। और ये स्टार हमारी मोटर के अंदर जो कोयल होती है वो इस प्रकार से होती है, L1 L2 L2 L3। ये स्टार कनेक्शन है। W2 U2 V2, W1 U1 V1। और हमारा जो डेल्टा कनेक्शन है वो इस प्रकार से है, L1 L2 L3 W2 W1 V2 V1 U1 U2। ये हमारा डेल्टा कनेक्शन है। और हमारे डेल्टा कनेक्शन इस प्रकार से होते हैं। ये जो हमारे यहाँ पे जो सीधा मोटर में जाएंगे, ये हमारा डेल्टा कनेक्शन है। पहले वीडियो में बताया था आपको।